वो साल था 1976, 31 मई। तुर्कमान गेट पर संजय गांधी ने बुलडोज़र चलवाया। आज 22 जुलाई है साल 2025। 50 साल बाद यहीं तुर्कमान गेट पर आसिफ मलिक ने बुलडोज़र चलवाया। हाई कोर्ट को तर्क दिया, यहाँ केमिकल से काम कर रहे हैं, लोग कैंसर पीड़ित हो के मर रहे हैं। यहीं से 1976 में जाकर रंजीत नगर में बसे लोगों ने वहाँ अल मदीना मस्जिद बनवाई थी। उस पर प्रीत सिरोही मुस्लिम दुश्मन ने कल बुलडोज़र की कार्रवाई कराई थी, मस्जिद गिराई थी। लोगों को लगा कि बुलडोज़र कार्रवाई भाजपा ने करवाई, लेकिन सामने जब बात निकल के आई तो मालूम हुआ कि आसिफ की मेहनत रंग ले आई और कैंसर इसकी वजह बताई। कुछ महीने पहले 5 दुकानें बुलडोज़र से गिरवाईं, जो बाकी बची 18 थीं, आज उन पर गाज गिरवाई। हुई बुलडोज़र की कार्रवाई।